जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। आज बताऊंगा कैसे आप मैकबुक एयर M1 चिप लैपटॉप को ठीक कैसे कर सकते हो। बहुत से लोगों को इश्यू आ रहा है कि उनका लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है और पावर ऑन होता ही नहीं है। तो आपको क्या करना है, इसमें एक छोटा सा पार्ट होता है वो रिप्लेस करना पड़ता है। आपको क्या करना है, आपको पहले इसका लैपटॉप के बैक साइड के हर स्क्रूज ओपन करने हैं और आपको स्क्रू ओपन करने के लिए एक अच्छी टूल चाहिए होगी, जो कि करंटली मैं MI की टूल किट यूज़ कर रहा हूँ। आप ये ले सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूँगा। आप देख सकते हैं अभी करंटली ये लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है। इसको मैं ऑन कर रहा हूँ तो ये ऑन नहीं हो रहा है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि सबसे पहले आपको पार्ट चेंज करने से पहले ध्यान रखना है। तो आप बैटरी को रिमूव करेंगे, जो इसकी बैटरी है वो ये है। इस बैटरी को रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद आपको ये दिख रहा है आईओ बोर्ड। ये आईओ बोर्ड है ऑडियो आईओ बोर्ड। ये आईओ बोर्ड में दिक्कत आती है, शॉर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आपका लैपटॉप ऑन नहीं होता है। तो आपको ये आईओ बोर्ड रिप्लेस करना है। अगर आईओ बोर्ड आपको बाय करना है तो आप एप्पल से बाय कर सकते हो और लोकल शॉप से बाय कर सकते हो। आपको आई बोर्ड को ओपन करने के लिए आपको पहले इसकी सेफ्टी स्ट्रिप है वो निकालनी है। उसके बाद ये सारी केबल्स है, फ्लेक्स केबल, आपको ये हटानी है। यहाँ के सारे स्क्रूज आपको ओपन कर लेने हैं। उसके बाद आपको एक कनेक्टर निकाल लेना है। ये कनेक्टर, ये जो आईओ बोर्ड है, ये ऑडियो आईओ बोर्ड है, ये खराब हो जाता है। आप देख सकते हैं ये आईओ बोर्ड ये खराब हो जाता है। आपको दूसरा आईओ बोर्ड लगाना है। मेरे पास दूसरा आईओ बोर्ड है, ये आप देख सकते हैं। इसको यहाँ पे लगाना है। जितनी भी केबल्स हैं आपको वापस से लगा देनी है। लगाने के बाद आपको जो सेफ्टी स्ट्रिप है वो आपको लगानी है। उसके बाद आप बैटरी कनेक्टर लगाना है। अब आप देख सकते हैं कि आपको लैपटॉप अभी ऑन नहीं होगा। आपको सबसे पहले इस पर चार्जर लगाना है। आपको ये चार्जर से लगाना पड़ता है क्योंकि M1 और M2 के चिप में लैपटॉप में क्या होता है, जैसे बैटरी निकालते हैं उसके बाद इसको पावर चाहिए होती है। विदाउट पावर कनेक्टर के लैपटॉप अभी ऑन नहीं होगा। जैसे मैंने लगाया आप देख सकते हैं लैपटॉप ऑन हो गया। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। उसके बाद आपको इसका बैक कवर वापस लगा देना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।